जी दोस्तों, कैसे हैं सब लोग। मैं आपके लिए लाया हूँ इस वक्त मौसम के एतबार से बहुत ही शानदार चीज़। ये है जोशांदा हमारे दवाखाने का। इसमें बहुत ही ज़बरदस्त जड़ी बूटियाँ होती हैं। ये स्पेशली नज़ला ज़ुकाम वगैरह और बुखार के लिए, खांसी के लिए, कफ़ के लिए, इन सब चीज़ों के लिए बहुत ही शानदार होता है। आप अगर चाहें तो आप हमसे मंगा सकते हैं, रब्ता कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर स्क्रीन पर दिया जा रहा है। मौसम के लिए, सर्दी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। खांसी को ख़त्म करता है, नज़ले ज़ुकाम कफ़ वगैरह को बिल्कुल जो है ये ख़त्म करता है। और ये बहुत ही शानदार और लाजवाब चीज़ है। थैंक यू दोस्तों, शुक्रिया।